अगर आपकी कार में बार बार धूल, मिट्टी, स्नैक्स के टुकड़े या छोटे कचरे जमा हो जाते हैं तो ग्रैबनिक्स का मिनी पोर्टेबल कार वैक्यूम क्लीनर आपके लिए बेस्ट है। इसका कॉम्पैक्ट डिजाइन इसे एक हाथ से पकड़कर आसानी से इस्तेमाल करने लायक बनाता है। इसमें पावरफुल सक्शन है जो सीटों, कोनों और एसी वेंट्स तक की गंदगी खींच लेता है। इसकी लंबी नोजल छोटी छोटी टाइट जगहों में भी पहुंच जाती है। USB रिचार्जेबल होने की वजह से इसे कहीं भी चार्ज कर सकते हैं, कार, घर या पावर बैंक से। ट्रैवल करने वालों के लिए तो यह बिल्कुल लाइफ सेवर है। हल्का, पोर्टेबल और फास्ट क्लीनिंग, ग्रैबनिक्स की लिस्ट में ये एक वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है।